बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। लिइलाफि कुरैश, कुरैश को रग़बत दिलाने के सबब से इलाफिहिम रिहलतश्शिताइ वस्सैफ, उन्हें सर्दियों और गर्मियों के तिजारती सफर से मानूस कर दिया। फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत, बस उन्हें चाहिए कि इस घर खाना काबा के रब की इबादत करें ताकि उसकी शुक्र गुजारी हो। अल्लज़ी अत्अमहुम मिन जूअइन व आमनहुम मिन खौफ, जिसने उन्हें भूख यानी फक्र व फाका के हालात में खाना दिया यानी रिस्क फराहम किया और दुश्मनों के खौफ से अमन बख्शा यानी महफूज व मामून जिंदगी से नवाजा।